हवा में 78% नाइट्रोजन और सिर्फ 21% ऑक्सीजन। क्या नेचर ने हमारे साथ नाइंसाफी की? हमें तो सांस लेने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, तो फिर इतनी कम क्यों? अगर ऐसे ही साइंस फैक्ट्स आसान भाषा में जानना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगर ऑक्सीजन 30 से 40% होती तो छोटी सी चिंगारी भी पूरे जंगल को जला सकती थी। ऑक्सीजन बहुत रिएक्टिव गैस है, जितनी ज्यादा होगी आग उतनी तेज और खतरनाक होगी। 78% नाइट्रोजन हवा को संतुलित रखती है ताकि हम सांसें भी ले सके और धरती आग का गोला भी ना बने। नेचर ने नाइंसाफी नहीं की, बल्कि संतुलन बनाया है।